तो आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। फिर से मेडिकल के रिलेटेड, मतलब सोशल हेल्थ के रिलेटेड ये होने वाला है टॉपिक। तो टॉपिक क्या है सिम्टम जब हमें खांसी होने वाली होती है। मतलब खांसी शुरू नहीं हुई अभी, उसको रोक सकते हैं हम, वहीं पे प्रिवेंट कर सकते हैं उस खांसी को। तब कैसे पता चलेगा कि हमें खांसी होने वाली, मतलब हमें रेशा होने वाला है छाती में, ठीक है, हमें जुकाम होने वाला है, तो उसके रिलेटेड बात करूँगा। तो गाइस मेरा नाम है प्रतीक शर्मा, तो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पीवीआर प्रोडक्शन में। तो गाइस बात करते हैं जैसे कि स्टार्टिंग स्टेज ऑफ कफ। कैसे पता चलता है कि खांसी होने वाली है, जुकाम होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगा। खांसी जुकाम के गले में होगी थोड़ी सी खराश। ये 90% लोगों को स्टार्टिंग में होती है। 10% लोगों में कुछ डिफरेंट भी होता है, 90% लोगों में ये होता है। सबसे पहले आपका गले में होगी खराश, मतलब किचकिच कहते हैं हम सब उसको, लेकिन बहुत सारी मार्केट में हैं जो ये किचकिच या फिर खराश दूर करने के लिए हमारी कैंडीज़ वगैरह आई हुई हैं। तो वैसे मैं आपको बता देता हूँ, ये अगर हम कैंडीज़ या फिर मेडिसिन से उस चीज़ को रोक लेते हैं तो वहाँ पे स्टॉप नहीं होता, वो प्रोसीजर और शुरू होता है खांसी और जुकाम। खराश होगी आपको, कुछ में लक्षण और सिम्टम दिखते हैं, पहले जुकाम होता है, और कुछ में लक्षण और सिम्टम्स दिखते हैं कि छाती जाम होती है। तो उसके बाद जिनको जुकाम होता है पहले, फिर उनका आता है छाती जाम होने का सिस्टम, मतलब थर्ड स्टेज में आता है। कईयों में थर्ड स्टेज आ जाती है, कईयों में सेकंड आने के बाद थर्ड आती है। तो गाइस छाती जाम होने के बाद जो रेशा है, जो मतलब प्रोडक्शन यहाँ गले में हो रही थी रेशे की, वो अब यहाँ पे जाके रुक जाती है। तो आपको खांसी होती है, रुखी खांसी होती है, ठीक है। तो आप खांसी करते हो, आपका फीवर हो जाता है, मतलब आपको बहुत पेन होती है, चेस्ट में जमा हो जाती है वो चीज़, ठीक है। तो उसके चलते ये चीज़ें आपको पता लग जाता है। स्टार्टिंग सिम्टम गले में खराश होगी या फिर जुकाम होगा, दिस इज स्टार्टिंग सिम्टम। तो अगर चाहते हो आप मेरी इसका घर में क्या सोल्यूशन है, अगर स्टार्टिंग स्टेज पे हम रोक लेते हैं, मतलब हमें जो 6-7 दिन का प्रोसीजर रहता है मेडिसिन खाने का, उससे बचना है, मतलब हम नहीं चाहते वो खाएं हम, हमारे शरीर में मतलब मेडिसिन ना जाए उसके, क्योंकि साइड इफ़ेक्ट भी रहेंगे बाद में। तो वो हम चाहते हैं अगर वो चीज़ ना हो, हम घर पे इसको स्टार्टिंग स्टेज में ठीक कर लें। तो उसके लिए आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो देखनी पड़ेगी, जिसमें मैंने बताया है कि इसको कैसे घर पे ठीक करें स्टार्टिंग स्टेज में। और एक बात आपको बता दूं, अगर आप इसको स्टार्टिंग स्टेज में ही रोक लेते हो तभी में रुक पाएगी। अदरवाइज आप एक बार मेडिसिन लेनी शुरू कर देते हो स्टार्टिंग स्टेज के बाद, तो आपको 1 वीक तक मेडिसिन खानी ही पड़ेगी, चाहे वो पीने वाली दवा हो, मतलब लिक्विड हो, अदरवाइज वो सॉलिड डोजेज फॉर्म हो, आपको दोनों लेनी ही पड़ेगी। तो गाइस अगर चाहते हो आप ठीक होना स्टार्टिंग स्टेज, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जो मेरी नेक्स्ट वीडियो है जिसमें मैंने सोल्यूशन बताया घर में मेडिसिन से बचने के लिए, वो आपको पहले नंबर पे मिल जाए। थैंक यू सो मच गाइस।